दोस्तों, इस पक्षी को कोई आम पक्षी समझने की भूल मत करना। इसका नाम है अबाबिल, जो दुनिया की सबसे बेहतरीन इंजीनियरों में से एक है। ये पक्षी गीली मिट्टी और तिनकों को मिलाकर एक ऐसा घोंसला बनाता है जो सूखने के बाद पत्थर की तरह मजबूत हो जाता है। और ये अपना घोंसला ऐसी सुरक्षित जगह पर बनाता है जहाँ सांप या कोई और शिकारी जानवर पहुँच ही नहीं सकता। लेकिन सबसे हैरान कर देने वाली बात आप जानते हैं, इस अबाबिल पक्षी का जिक्र पवित्र कुरान में भी है, जिसने अल्लाह के हुक्म से काबा की हिफाजत की थी। अगर आप भी कुदरत की इस रचना का सम्मान करते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।